काली खांसी हो गई है तो भुनी हुई फिटकरी एक रत्ती, और उसमें खांड मिला लो 2 रत्ती, और मिला के दिन में 2 बार खिलाओ। 5 दिन में काली खांसी ठीक। बड़ा है तो दोगुनी मात्रा कर दो। यदि बिना पानी के ले सके, यदि बिना पानी के ना ले सके तो ये 2 बूंद ऊपर से गर्म पानी पिला दो, काली खांसी ठीक। मैं राजेश तालान, ब्रह्मचारी गुरु शिष्य, परंपरा से बना प्राणाचार्य।